भाई सर का दिल बहुत बड़ा है, ये देखो। सर मक्खी को मारेंगे नहीं, बस रिएक्शन करेंगे मारने वाला। बहुत बड़ा दिल है भाई, ये देखो। हाँ भाई, स्माइल ही अलग है। भाई जवानी में भी इनके बहुत टैलेंट अच्छे अच्छे थे, ये देखो। जवानी का टैलेंट है ये। भाई इनके जैसा टैलेंटेड बंदा आपने कभी देखा नहीं होगा अपनी जिंदगी में। ये देखो, टुकड़ा अलग रख देंगे तोड़ के भाई, दिल देखो। मजा आ गया भाई। सैल्यूट है सर को।